अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे जी। आज हम टोयोटा करोला GLI की ट्यूनिंग करने लगे हैं। ये उसकी थ्रोटल है। अभी थोड़ी देर तक हम इसको डिप करते हैं, डिप करने लगे हैं। इस तरह से आपने डिप कर देनी है पूरी थ्रोटल। डिप करने का ये मकसद होता है कि ये देख रहे हैं आप, इस टाइम बबल बना रही है। इसके अंदर लगी होती है मोटर, जो कि मोटर के अंदर आ जाता है अक्सर ही कार्बन, तो गाड़ी RPM ऊपर नीचे करती है। तो आप जब भी ट्यूनिंग करवाई करें, हर बार अपनी थ्रोटल को लाजमी डिप कराया करें कि एक आपकी थ्रोटल साफ़ हो जाती है। दूसरा ये है कि आपका RPM का जो मसला है वो बिल्कुल ओके हो